جس طرح کوئی آدمی گندا مندہ ہو, جسم پر میل کچیل ہو, پسینہ ہو, گند لگا ہو, اور اس حالت کے اندر کسی صاف ستھرے غسل خانے کے اندر واش روم میں باتھ روم میں جائے, شاور لے, اچھے صابن سے نہا دھو کے باہر نکلے تو ایک دم صاف اور شفاف ہو جاتا ہے. کوئی دھبا, کوئی اس پر گند, کوئی پسینے کا نشان, کوئی بدبو, کچھ بھی نہیں ہوتی. اب اتنا پاک صاف ہو جاتا ہے کہ جو چاہے اچھے کپڑے پہنے, جو چاہے عطر لگائے, جو چاہے لباس پہنے, جو بھی پہنے گا اس پہ سجے گا اور تلاوٹ ہوگی, دل میں ایک روشنی ہوگی, خواہش ہوگی, خوش ہوگا. بالکل اسی طرح ہمارا حال تھا. ہم لوگ گناہوں میں لت پت تھے, دنیا کے اندر ڈوبے تھے, برے حالات تھے ہمارے. بس دوسرے لفظ میں یہی سمجھ لیں کہ بھائی بالکل دوزخ کی تیاریاں تھیں انسانوں کی. دوزخ کے کنارے پہ ہم لوگ کھڑے تھے, اللہ نے فضل فرمایا, اس حالت میں موت نہیں آئی ہمیں, اور اللہ پاک نے ہمیں ایک اتنا خوبصورت مہینہ عطا فرما دیا رمضان کا کہ جب اس میں انسان داخل ہوتا ہے تو اس کی حالت ویسے ہی ہوتی ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا, غسل خانے میں جانے سے پہلے انسان بہت برے حالات میں ہوتے ہیں. رمضان سے پہلے بہت برے حالات ہوتے ہیں انسان کے, عجیب عجیب گناہوں میں پھنسا ہوتا ہے, اپنی منزل کو بھولا ہوتا ہے, اپنے مقصد کو بھولا ہوتا ہے, اپنی موت کو بھولا ہوتا ہے. اللہ نے جو پروگرام ہمیں دیا ہے اس کو فراموش کیا ہوتا ہے. مانے نہ مانے حالت انسان کی یہی ہوتی ہے, انسان کی اسی حالت میں زندگی گزار ہوتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک عجیب و غریب مہینہ عطا فرما دیتے ہیں. مہینے تو سارے ہی آتے رہتے ہیں, جو شروع ہوتا ہے شوال سے لے کر سب مہینے گزرتے رہتے ہیں, لیکن یہ جو مہینہ اللہ پاک نے دیا بڑے عجیب انداز کا دیا. اس کی گھنٹوں میں یا دنوں کے اندر یا لمحات کے اندر کوئی برکتیں نہیں رکھیں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہ ایسا مہینہ دیا کہ ایک لمحہ بھی ایسا نہیں جو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سمندر نہ بنا ہو. ایک ایسا کہ ہم ایک سانس بھی لیں تو وہ ایسا ہو کہ جو اللہ کی رحمت اور فضل سے خالی ہو. یعنی عجیب غریب اللہ نے مہینہ امت کو دیا, اور
اتنا رحمت والا اور اللہ کے فضل والا یہ مہینہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو سیکھا کہ جب انسان نکلتا ہے واش روم سے تن صاف ستھرا ہو کے نکلتا ہے تو اللہ کو سوال جب اس مہینے سے ہر انسان جب نکلتا ہے باہر جاتا ہے چاند دیکھ کے شوال میں قدم رکھتا ہے تو وہ انسان نہیں ہوتا، وہ بلکہ اللہ نے اس کو کہا کیا ہے لعلکم متقون، کہ ہر انسان متقی بن چکا ہوتا ہے، ہر انسان متقی ماؤ چیز تو نہیں ہے، یہ تمہارا مقصد تھا، یہی مقصد تھا اللہ نے ہمیں پیدا کیا، تو یہ مقصد یہی تمہارا متقی کہتے ہیں اللہ کا محبوب بندہ، اللہ کا محبوب یعنی اللہ جسے پیار کرتے ہیں وہ انسان بن جاتا ہے، تو مجھے بتائیں اس انسان کی جو انسان نکلتا ہے اور نکلنے کے بعد ہمیں پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے اور کیا حالات ہو رہے ہیں ہمارے، کیا خوشخبری ہو رہی ہیں، کیا کئی انعامات ہمیں مل چکے ہیں اور کیسی کیسی اللہ نے کرم، متقی جو ہوتے ہیں وہ چیز تو نہیں، متقی متقی کے لیے اللہ پاک نے انعام کیا رکھا ہے، میں جیسے آپ کو پہلے ایک حدیث سنائی تھی، ایک آخری جہنمی جو ہوگا جو جنت میں والا بتایا تھا نا، یاد ہوگا آپ کو، آخری جل سڑ کے اور برے حالات کے ساتھ بیچارہ سب اپنے اپنے سیٹ ہوں گے، وہ جو نکلے گا جہنم میں اور نکلنے کے بعد آخری ڈائلاگ جو ہوں گے اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کے، پوری حدیث تو نہیں سنا ہوگا، دوسرا مضمون ذہن میں حوالہ دے رہا ہوں آپ کو اس حدیث کا، مسلم کی حدیث تھی، کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے لائن کھینچتے ہوئے پھر درخت پہ اٹکا تھا، درخت کے پاس دوسرے درخت پہ اٹک گیا، یہ جہنم جا رہا ہے نا جنت میں، ٹھیک ہے نا، یہ جنت سے نکلا ہے، جنت کی طرف جا رہا ہے، جہنم سے نکلا ہے اور چیمپئن تھا جہنم کے اندر، وہ گھسا ہوا تھا بالکل نیچے، حضور اللہ اللہ ہمیں معاف فرمائے، تو وہی کرتوت تو ہمارے تھے سارے، وہی کام تھے ہمارے بالکل جو اس کے تھے، تو اس کے پہلے ایک درخت پہ دوسرے پہ آیا، دوسرے پہ پھر تیسرے درخت پہ آیا، وہاں بھی اٹک گیا، پھر شرمندہ ہو کے مانگے، ہر چیز شرمندگی سے مانگے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے اس کو بالکل، یعنی آپ اس کی کوئی وقت ہی نہیں ہے، اس آدمی کی بات بتائی جا رہی ہے حدیث میں، جب اس کو دکھا دی جنت کی ہوا لگی تو کہنا اللہ تعالیٰ یہ دے دے مجھے، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا اس سے، کہتا اچھا اگر میں تجھے یہ تو دنیا چھوڑ کر آیا جس میں تو شیطانی بدماشی کرتا تھا وہ بھی دے دوں، اس کے برابر بھی دے دوں اور اس سے بھی کئی گنا زیادہ دے دوں، پھر تو خوش ہے، تو اس کا یہ کس کو بات کی جا رہی ہے، وہ جہنمی جس نے ساری زندگی گناہ کیے ہوں گے، خرافات کیے ہوں گے، پھر جہنم میں جلا ہوگا، سب چلے گئے، کتنے سال لگے ہوں گے اس کو جہنم میں، سوچ رہا کتنے سال جہنم کے اڑا ہوگا اس کے اندر، تو اللہ اس کو کہہ رہے کہ اس سے بھی زیادہ تجھے دے دوں، تو جب ایک جہنم کی اللہ پاک نے یہ انعام رکھا ہے تو متقیوں کے لیے کیا انعام ہوگا، عدت للمتقین جو کہا ہے قرآن میں، کیا جنتیں ہوں گی اور کیا مقامات ہوں گے ان کے جو ڈائریکٹ جائیں گے، یہ تو انڈائریکٹ آ رہا ہے جنت کے اندر، وہ بھی تھا بے وقوف تھا، جہنم ہی نہ نکلا، میرا ذوق تو یہ کہتا ہے کہ اگر بھائی تو نکلا ہے جہنم سے، ابھی تو اپنے رب کو نہیں پہچان لا، میرا ذوق تو یہ کہتا ہے تھا جو جہنم بے چارا، کہ تیرے میں اتنا ذوق نہیں، تو کھڑا ہے درخت کے چکر میں، پہلا درخت دے دو دوسرا درخت دے، ہاتھ اٹھا اللہ سے مانگ مجھے جنت پھر دو، اللہ آخر میں تجھے جنت دے سکتا ہے تو اس وقت بھی دے دیتا، لیکن میں شرمندہ تھا، وہ اللہ کو تب بھی نہیں پہچانا، اللہ تعالیٰ سے رحیم ہے کہ جو ہم جیسے گناہ گاروں کو 30 دن کے بعد متقی بنا دیتا ہے، ہمارا تو حال خراب تھا، معذرت سے کہہ رہا ہوں، ہمارا غلط استعمال کر رہا ہوں، اپنے آپ پہ یہ سیگا استعمال کر رہا ہوں، میرا حال تو بہت خراب تھا نا، کہاں جاتا کیا حال ہوتا، اگر مر جاتے بھی ایک رات پہلے مر جاتے ہیں مجھ سے، کس طرف کھڑے تھے، باقی کی بات ہے، تو سوچیں آپ بھلے ہیں لوگ بیچارے گئے ہیں، کیا حال ہوگا ان کا قبروں میں جب دیکھ رہے ہوں گے ہمیں، یہ تو آپ حدیث پڑھیں اور قرآن پڑھیں تو پتہ چلتا ہے ان لوگوں کا حال، کہ کاش ہمیں کچھ ایک وقت تھوڑا اور مل جاتے، رمضان میں داخل ہی ہو جاتے ہیں، تو اللہ نے داخل کیا اس کے اندر، تو کسی مقصد کے لیے یہ مہینہ بنایا ہے، کوئی یہ تو نہیں روزے رکھ لو بس کھا پی لو اور سو جاؤ، یہ کرو، ہم مقصد نہیں سمجھے اس کے، آج کو میں آپ کو ایک نیا اس کا
जो बात बताते हैं रमजान के बारे में, गौर से सुनना, फिक्र करना इस पर, उस पर अमल भी करना है, हमने करेंगे भाई, और नहीं कोई ऐसी बात थोड़ी है। तो ये अब आप सोचिए, इतना बड़ा मकसद हो कि एक गुनाहगार को अल्लाह ताला मुत्तकी बना रहा है, मुत्तकी के नाम तो बहुत बड़े हैं, डायरेक्ट जन्नत में ले जा रहे हैं, इनडायरेक्ट नहीं जाना इंशाल्लाह, हमने उस तरफ से नहीं आएंगे पठंदा दूसरे रास्ते से, बल्कि पक्के रास्ते से इंशाल्लाह स्ट्रेट फॉरवर्ड अल्लाह ताला ने पहुँचा रहे हैं। लेकिन अल्लाह पाक फरमाते हैं कि देखो और की बात है, ये मुत्तकी हम बन गए, तो इसके बाद अल्लाह पाक फरमाते हैं अय्याम मदूदात है ना, ये जो है तुम्हें तकवा दी है अय्याम मदूदात चंद दिन है, इसको समझेंगे अल्लाह पाक ने किधर इशारा मारा है। तो गौर वाली बात है, ये रमज़ान के बारे में नहीं कहा जा रहा कि अय्याम मदूदात है, ये थोड़े दिन लगा दिए तुमने सब ठीक है, नहीं, अल्लाह सुभान अल्लाह तो इशारा मार रहा है कि ये चंद दिन का खेल थोड़ी है, ये चंद दिन का खेल थोड़ी है, ये तो 30 दिन का खेल थोड़ी है, ये 30 दिन के ये इस चक्कर में थोड़ी है कि हम 30 दिन हम ये काम कर लिया तो उसके बाद हम मुत्तकी हो गए, अल्लाह पाक कहता है और तुमने बशारतें ले ली और बख्शिश किया, और यही तो बख्शिश है, देखें हम क्या करते हैं, ये बख्शिश का जो पैगाम मिलता है रमज़ान के बाद और हमें मुत्तकी बना दिया जाता है और जन्नतें सच चुकी होती हैं हमारी, हमारे मुकाम ही चेंज हो चुके होते हैं, बड़े खुश नसीब लोग हैं जो ईद के भी जनाजे में देखे उठते हुए, लोग ईद पर मर जाते हैं, तो वो तो मुझसे कामयाब, तो ये जो है उसी कामयाबी पर हम जो भागते हैं मस्जिद की तरफ ईदगाह की तरफ तकबीरें पढ़ते हुए, तो अल्लाह तू बड़ा है, तूने करम फरमाया है, तूने रहम फरमाया है, साफ साफ कपड़े पहन के होया कि हर तरीके से हम पाक साफ होके अल्लाह के हजूर जाके जो दो सजदे अदा करते हैं, दो रकात शुक्राने के अदा करते हैं, वो यही है कि अल्लाह पाक तूने हमें जहन्नुम से बचा लिया और मुत्तकी बना दिया, इसी का तो हम जाके शुक्रिया अदा करते हैं, ये तो शुक्रिया है जो हम जाके वहाँ कर रहे हैं। लेकिन ये तो एक ड्रामा था अय्यामे मौजूदात, ये तो एक ड्रामा था तुम्हारे साथ जो किया गया, वो 30 दिन तुमने जिंदा रहना, अल्लाह ताला कहता है 30 दिन जिंदा रहना है, तुमने 70 साल 80 साल मनने को तुम दिल ही नहीं करता हमारा, तो बढ़ता ही रहे उस उम्र बढ़ती रहे 80 साल 90 साल 70 साल, ये सब 30 दिन का गेम तो नहीं है, अल्लाह चाहता चाहता तो मैं यह हूं कि जिस तरह 30 दिन के अंदर तुम जब बाहर निकले हो, 30 दिन से दाखिल होने के बाद जब बाहर निकले हो, तो अल्लाह ताला का मैं तो चाहता ही हूँ कि जब इस दुनिया से तुम निकलो तो तुम्हारे हाथ में दो परवाने हो, जहन्नुम से भरी और जन्नत में दाखला, असल तो जिंदगी उस वक्त फला की होगी, उसको कहा जाता है मुफलहून। ये तो एक ड्रामा की है अल्लाह ताला ने हमारे साथ कि ये 30 दिन में हमें इस तरह डाल के काम कर दिया, वो परमानेंट काम थोड़ी है, मैं देखता हूँ ईद के दिन हम क्या हरकतें करते हैं, क्या काम शुरू हो जाते हैं, फिर ईद के दिन देख लेना आप ये मुत्तकी कदर गायब। तो ये एक ट्रेल था जो अल्लाह पाक ने हमें दिखाया, बात समझ आ रही मेरी नहीं आ रही, ये अय्याम मदूदात का जैसा पहले एक पिक्चर चलने वाले उसको पैर ट्रेल दिखाते हैं कि ये है, तो थोड़े दिनों ग्लिम्पसेस दिखाते हैं झलकें, तो ये झलक दिखाई अल्लाह पाक ने, क्या झलक है कि असल मकसद तुम्हारा ये नहीं है कि रमज़ान से तुम मुत्तकी बन के, ये तो असल मकसद तो यह है कि तुम पूरी ज़िंदगी से बाहर निकलो, जब इस दुनिया से बाहर जाओ तो तुम मुत्तकी होकर निकलो, अल्लाह को जो है ये आगे इशारा दिया जा रहा है, पूरी जिंदगी का इशारा दिया जा रहा है, और यह मादूत हो रहा है कि ये यह मादूत जो अगली जिंदगी है वो भी चंद दिन की है तुम्हारी आगे, उस फिर तुम समझते हो बहुत लंबी चौड़ी जिंदगी है, वो भी चंद दिन की जिंदगी है, कितनी फास्ट और तेजी की जिंदगी गुजरी, तुम अपनी वजूद की तरफ ही देखो। अब हम कहते हैं देखो ये रमज़ान कितनी जल्दी गुजर गया पता भी नहीं चला, और ये वो है खजूरें खाएं और आवेज खाए बड़े मज़े हो रहे हैं, ये तो एक ट्रेल चला है ना पाक ने, हकीकत अभी आगे आने वाली है, हकीकत तो आगे आएगी तब पता चलेगा कि हम किस तरफ जा रहे हैं, कामयाब जाते हैं या नाकाम जा रहे हैं, असल तो वक्त वो होगा जिसकी नमाज हम कहाँ अदा करेंगे, इस तकवा बनने पर तो रमज़ान हमने कहाँ अदा की है, ज़िक्रिया मस्जिद में तकवा मस्जिद में, उसकी नमाज जनाजा उसकी नमाज जो होगी सब मुत्तकी बनने की शुक्रानी अदा कहाँ करेंगे, जन्नतुल फिरदौस में, हर जन जाके सजदे में गिर जाएगा सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला तुम्हें वहाँ जाकर शुक्रिया अदा करना हो, बात समझे, ये तो एक प्रैक्टिस अल्लाह पाक ने कराई हमें, एक प्रैक्टिस है कि 30 दिन की, मकसद नहीं हल हुआ हमारा, मकसद तो अभी आगे है हमारा, अब क्या है इस प्रैक्टिस में अल्लाह पाक ने बता दिया कि 30 दिन तुमने काम किया, मकसद भूले हुए थे, मंजिल भूले हुए थे, गुनाहों में डूबे हुए थे,
ये तो मैंने धक्का दे के लाया हूँ। अल्लाह ताला कहते हैं वल्लाहु यहदी मन यशा इला सिरातिल मुस्तकीम, तो धक्का दिया मैंने तुम्हें ज़बरदस्ती भी, तुम्हें एक महीना दिया और फिर महीने के बाद तुम उसमें धकेला और तुम उसमें डाला, तो ज़बरदस्ती हुआ ना काम अल्लाह पाक ने। ज़बरदस्ती यही महीना ना होता तो वैसे हम तो अपने काम पर लगे हुए थे, बस पता ही नहीं था हमें कब आने, तो अल्लाह ने एक हमें महीना दे के प्रैक्टिस करा दी हमारी। मकसद ये था कि ये तुम किस तरह बनेंगे मुत्तकी तीसरे में, भाई क्या किया तुमने, नहीं समझ बात। अल्लाह ताला कहते जो तीस दिन ने तुमने किया है अगर तुम ये सारी जिंदगी कर लो, वो भी अय्यामे मादूदात है, वो भी कोई बड़ा मामला नहीं है। जिस तरह ये तेजी से 30 दिन गुजर गए तो ये 17 साल का भी पता नहीं चलेगा कहाँ चले। अपने वजूदों को देखो, कभी क्या थे, बड़े खूबसूरत थे जनाब, काली दाढ़ी थी या बड़ा चेहरा खूबसूरत था, जैसे भी जवान नौजवान मेरे साथ बैठे हैं आप मिले ना आप 10 साल के बाद, इधर का दांत टूटा होगा कोई जनाब, इधर से बाल खदरा हुआ होगा, इधर से आँख बंद हुई होगी, और किसी कुछ हुआ होगा, किसी डेंटिस्ट तक भाग रहा होगा, कोई हाथ बोतल उठाए टेस्ट ब्लड टेस्ट के तरफ भाग रहा होता है, और कोई ब्लड टेस्ट करा रहा है, कोई यूरिन टेस्ट करा रहा है, कोई शुगर टेस्ट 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 हो जाते हैं। तो पूछे तू कहाँ था अभी यार, अभी तो 10 साल के बाद, अभी हम साथ बैठे थे क्लास में बैठ के, मदरसे में बैठ, एकदम क्या हो गया। अय्याम मौजूदात, इसी तरह जैसे पहले रमज़ान दे यार, फला रमज़ान आया, दूसरा आया, तीसरा अशरा है, हर आदमी की ज़बान पे हो गया बड़ी जल्दी से रमज़ान गुजर गया, होगा ही नहीं होगा यार, पता नहीं चला रमज़ान के कैसे गुजर गया यार, पता ही चला। तो इसी तरह जब ज़िंदगी इंसान की गुजर जाएगी इंसान की, तो जब इंसान कहेगा आपस में देख के यार पता ही चला ज़िंदगी गुजर कैसे गई, हम तो दुनिया के मौसम पता ही चला कैसे। तो ये अय्याम मादूदात, जिस तरह ये रमज़ान के अय्याम मादूदात हैं, तो हकीकत में जो हमारी ज़िंदगी है ये भी चंद दिन की है, ये कोई बड़ी नहीं है, ये बहुत मुख्तसर है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिस तरह इस मुख्तसर वक्त में तुम्हें दिया तो धकेला था मैंने, किस चीज़ ने तुम्हें मुत्तकी बनाया ये सोचो। अल्लाह ताला क्या क्या किया तुमने रमज़ान में, तो यहाँ एक बड़ा खूबसूरत इशारा है। तो अगर कोई इंसान अक्लमंद हो, अक्लमंद हो इंसान, तो इंशाल्लाह रमज़ान ही से नहीं बल्कि इंशाल्लाह जब इस दुनिया से जाएगा तो मुत्तकी बन के निकलेगा, अगर बात समझ आ जाए। पर ये बताया अल्लाह पाक ने हमें कि जो काम तुमने रमज़ान में किए हैं अय्याम मादूदात थे, तुम्हें पता नहीं चला कितने लिया, और ये तो बहुत बड़े काम मैंने तुमसे ले लिए हैं रमज़ान में, तो क्योंकि प्रैक्टिस करा रहा था ना, हाई क्लास पर रखा हमें, भूख प्यास ये वो उतरम पटरम, बहुत रगड़े निकाले ना अल्लाह ने हमारे, सही टिका के रगड़े निकाले, 20 घंटे तक हाथ नहीं लगाना किसी को, तुकना नहीं, सूंघना भी नहीं कोई चीज़, पड़ी है मस्त चीज़ें हमारे सामने, ये वो फला खुशबुएँ आ रही हैं पकौड़ों की समोसों की, लेकिन हिसाब है इंसान हाथ लगा दे किसी चीज़ को, पेट गुड़ गुड़ कर रहा है, जना तबीयत मचल रही है और बुरा हाल है, हर चीज़ तबीयत हैजान पैदा हुआ है, लेकिन हाथ रगड़ा निकाला अल्लाह ने अच्छा खासा, पता ही चलता है कि मुत्तकी बने की रगड़ा निकलाना पड़ेगा, यानी जिंदगी में रगड़े निकालने पड़ते हैं। अय्याशी मोहब्बत ये जो है दुनिया कमा के अब मुत्तकी इंसान नहीं बनता, अल्लाह ताला कहता है दो ही फैसले हैं, अल्लाह ताला कहता है या तो ये काम कर लो जो मैंने तुम्हें कराया है, लेकिन इससे आसान काम होगा अल्लाह ताला कहता है, कुछ अगर ये तो प्रैक्टिस में मैंने ज़रा जोर लगाया है, लेकिन अब जी तुम निकल जाओगे इस प्रैक्टिस से तो 3 काम तुमने करने के हैं जो मैं रमज़ान में दिए, कितने काम, बस 3 काम चोड़ निकालो रमज़ान का, वो 3 काम से हम बने मुत्तकी, ये रोजे से थोड़ी बने, रोजा था नफ्स को कमजोर करने के लिए, किस चीज़ से बने, नमाजों से भी नहीं बने, किस चीज़ से बने, 3 काम थे बताओ, ये छोड़ दो हैं, देख 3 काम थे रिमाइंड अल्लाह पाक ने करे, सिर्फ 3 काम अल्लाह पाक ने इन 3 कामों को 3 अशरों में तकसीम किया है, कितने अशरों में, ये तो हम सब कहते हैं ना 3 अशरे हैं भाई, अब पता नहीं इसकी क्या पोजीशन है, हदीस से साबित है, अल्लाह तो मौलाना बताएंगे, लेकिन हम तो मकाम से यही सुना भाई 3 अशर होते हैं, है ना जी, पहला अशरा क्या होता है, दूसरा क्या होता है मगफरत का, तीसरा क्या होता है जन्नत से अपना दोजख से बरात का, तो हम कहाँ घुसे हैं इस वक्त, 3रे अशरे में है, हाल ख़राब हुए सबकी कमरें टेढ़ी हुई हैं, बुरा हाल हुआ है ना, मुझे जो कर रहे हैं तो निकला अल्लाह पाक, ये 3 काम है, 3 अशरे के अंदर अल्लाह ने हमें इशारा दे दिया। पहला क्या इशारा दिया अल्लाह पाक, पहले अशरे क्या काम हुआ था, कोई काम हमने करना है, क्या काम हुआ था,
हम तो भाग रहे थे आवारा कुत्ते की तरह गलियों के अंदर, इधर उधर भागते फिर रहे थे, ना अपना पता था, ना कुछ पता था, ना गुनाहों का पता, ना मंजिल पता। अल्लाह ने खींचा हमें, खींचा ताकि हमें पता चल जाए कि मुत्तकी बनने के लिए क्या काम करने हैं आगे आगे ज़िंदगी के लिए, खींचा। और खींचने के बाद पहली चीज़ अल्लाह पाक ने हमारे साथ की कि हमारा रुख मोड़ दिया दुनिया की तरफ से आखिरत की तरफ मोड़ दिया। हुआ या नहीं हुआ? हैं इस वक्त दुकानों पर खड़े हो, कहाँ खड़े हो? रोजे के मजे ले रहे हो। किधर मोड़ा रुख? पहला काम दुनिया से आखिर की तरफ मोड़ा। कम नहीं किया, मतलब खत्म नहीं की दुनिया, कम किया। दुनिया से इंसान का रुझान क्या हो गया? कम होना शुरू हो गया। ये पहले शरीर के अंदर प्रैक्टिस की जाती है। और किधर बढ़ गया? हमारे सलाह की तरफ बढ़ गया। देखा हमने नमाजों की तरफ भाग रहे हैं, तराबी की तरफ भाग रहे, टैक्सी पे झगड़ा निकल रहा है ना, तराबी की तरफ भाग रहे हैं, खाना पीने में बंद, सब कुछ बंद। हमारे साला कुरान की तरफ भाग रहे हैं, तलावतों की तरफ भाग रहे हैं, जिक्र की तरफ भाग रहे हैं, सदकों की तरफ भाग रहे हैं, ज़कातों की तरफ भाग रहे हैं, हर वो नेकी पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई किसी तरह से हम नेकी कमा लें। जहन में क्या हमारे ये 30 दिन ऐसे पागल हम लोग, अगली जिंदगी का पता ही कोई नहीं। हम उसमें 30 दिन में बख्शे बख्शे आ जाएंगे। पहली ये तो जो हमारा जितना हमने रमज़ान गुजारा, अल्लाह ना करे पहला रमज़ान गुजारा ना, ये तो भाई पहले ही दिन ईद के दिन ही ख़त्म हो जाएगा। वो तो उसी वक्त इतने फारिग हो जाएंगे ना, जाकर देख लेना था उम्मत का हाल क्या होता है, क्या काम होती हैं, तफरियात होती हैं और क्या क्या चीज़ें चलती हैं पहले ही ईद पर, कि आदमी की आँख और कान बंद हो जाए। तो ये तो एक झटके में ख़त्म हो जाएगा। तो क्या बताया अल्लाह ने पत्ती की बने? पहली चीज़ क्या है कि दुनिया की तरफ से रुख मोड़ा, हमारे सारे की तरफ डाला। ये ज़बरदस्ती हो रहा है काम, पर मुझे और आपको तो होगी, मुझे कहाँ तौफीक थी कि मैं आगे मस्जिद में बैठता। कभी असर के बाद हमने जिक्र इतना लंबा चौड़ा किया? कभी बातें सुनी? भूखे नंगे आए मेरे पास आप इस तरह बैठे कभी? है ये हालत थी। देखिए अल्लाह ने कहा अब दुनिया याद नहीं आ रही। आ रही किसी को इसको याद? कोई दुनिया याद नहीं आ रही। कितनी कम हो गई, बिल्कुल कम हो गई, दुनिया दिल से निकल गई। लेकिन ज़रूरत दुनिया मौजूद है भाई, हमें पता है, खाना भी है, पीना भी है, बच्चे भी, वो मौजूद। लेकिन उसकी जो कशिश थी, जो जोर था, वो कम हो गया ना। कम सब कुछ कम करके रख दिया, आखिर में बिल्कुल कम कर दिया। लोगों ने छुट्टियां ले ली, घर छोड़ दिया, सब छुट्टियां लेके बैठ गए, भी फारिग हो गया। दुनिया को बिल्कुल के बिल्कुल जहन से इंसान के निकाल दिया, जहनों से निकाल दिया अल्लाह पहली दफा। और किधर डाल दिया? हमारे सहरे की तरफ, नमाजों की तरफ, निगाहत की तरफ, इधर की तरफ, उधर की तरफ, सारे अमाल संभाल भाव, कुरान पढ़ना शौक पैदा कर दिया, हर चीज़ अल्लाह ने पैदा कर दी। तो पहली चीज़ पता चली पहले इशरे से कि भाई अगर मुत्तकी बनना है तो दुनिया की मोहब्बत को कम करना होगा, और किसको पकड़ना होगा? हमारी सहल। लेकिन इतनी शिद्दत से नहीं, अल्लाह ताला कह रहा है ये तो रगड़ा निकाला है, बस 5 वक्त नमाज पढ़ लो, क्या कर लो। अब कहाँ ये इस मुत्तकी बनने के लिए ने प्रैक्टिस में क्या किया है? वहाँ से जो रगड़ा निकाला, खाना पीना सब बंद, और तलाबी ठोक दी 20, और ये और वो, और कुरान सब जी था ना, सारा कुछ सब कुछ छुड़ा दिया। लेकिन अल्लाह ने नहीं, ये तो मैं प्रैक्टिस करता इस दुनिया से मुत्तकी बनने के लिए जाने के लिए। तो अब क्या काम करना है कि दुनिया की जो है जरूरत रखो, उसको ख़त्म ना करो, दुनिया कम हो जाए, दुनिया का जोर कम हो जाए। किस तरह? कि जब नमाज का टाइम हो तो दुनिया को छोड़ो, नमाज की तरफ आ जाओ, घर में नहीं पढ़ना, किधर आओ? जमात के साथ। अभी तो आ रहे थे, नहीं आ रहे थे, अब तो भूखे ना गया थे, अब तो पेट खा, उस वक्त तो पेट भरा होगा, चूजा पेट में होगा, माशाल्लाह आइसक्रीम खाई होगी, हलवे शले पेट में पड़े होंगे। तो अब जब भागते जा रहे थे उस वक्त नहीं भाग सकते, इस 30 दिन के लिए भाग सकते हो, तो पूरी जिंदगी के लिए नहीं भागना हमने। वो जन्नत हमने नहीं ले ली जो इतनी बड़ी जन्नत मुत्तकियों के लिए तैयार की गई। अगर वो आयत किसी के ज़हन में तो पढ़ते रहा, लुत्फ आ जाएगा। खुद मुत्तकी ना, कितनी बड़ी वो जन्नत जो अल्लाह पाक ने जो बनाई है, ज़मीन आसमान से भी बड़ी जन्नत है ना ये आयत कुरान की। और दुस्मौत, अब ये ज़मीन और आसमान की आप पैमाइश कर लें कितनी होगी, मैं उसका मालिक हूँ वहाँ इंशाल्लाह, ऐसे बैठूँगा चौधरी मालिक, असल मालिक हूँ। वो कितनी बड़ी होगी? उसका अर्श और ज़मीन और आसमान से बड़ा होगा, ऐसे बैठाऊँगा मैं, हुक्का लिए ना अपना, आज तरह था सब मेरा है, और फॉर एवर। या दूसरा, अगर हमने ये काम नहीं किया
جو پیٹس میں گرائی ہے, استغفر اللہ. اس کا دوسرا رخ کیا ہے, جہنم کی گہرائی میں پڑا انسان چیخ رہا ہوگا. کتنا آسانی سے اللہ نے ہمیں سمجھا دی یہ بات کہ اتنی مشکل میں تم یہ کام کر سکتے ہو, بھوکے ننگے مسجد میں با سکتے ہو, جب میں تمہیں نعمتوں بھی دوں گا کھانے بھی دوں گا تو کیا اس وقت تم میرے پانچ وقت نماز مسجد میں آ کے نہیں پڑھ سکتے؟ کیا اس وقت تمہارے کان بند ہو جاتے ہیں, میری اذانیں تمہیں سنائی نہیں دیتے؟ سمجھ آ گئی بات؟ تو سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے ہم نے, اب رمضان کے بعد بھی کیا ہونا چاہیے, کیونکہ ہم نے یہ متقی نہیں, یہ تقوی نہیں لینا, ہم نے کون سا تقوی لینا ہے, وہ تقوی لینا ہے. اور دوسری چیز یہ کہ دنیا کی محبت کم ہو جائے, اعمال صالح ہو جائیں. اب یہ تین تین چار چار قرآن پڑھ رہے ہیں تو کم سے دو صفحے ہی پڑھ لیں, دو صفحے نہیں پڑھ سکتے بھائی, کم از کم ایسے ہی کر لیں کہ تین لائن ہی پڑھ لیں, انٹرسٹ ہے نا انسان قرآن کے ساتھ, اس سے متقی بن جائیں گے الحمدللہ. دیکھیں کتنا آسان ہو گیا دین. اس کے بعد ہم کمپیئر کریں کہ اس تقوی کو دکھانے کے لیے نے کتنا آسان کر دیا ہمارے لیے, وہ تین صفحے پڑھ لیں, تین صفحے نہیں دو لائنیں پڑھ لیں, تین لائنیں پڑھ لیں, لیکن کانٹیکٹ رکھیں اس کو, صرف چومنے کے لیے نہ رکھیں, تاپ نہ رکھیں, کوئی دن ہمارا سے خالی نہ جائے کہ ہم قرآن کو ہاتھ نہ لگائیں. پکا وعدہ قدرت لے, وہ جو فارض اور زمین سے بڑی جنت دلا رہا ہوں آپ کو ماشاء اللہ. سنیں بات, اتنا سا کام بس, باقی یہ فرائض ہیں ہمارے تو رمضان میں رمضان جی تو کرتے ہیں. اب مضبوطی کے ساتھ پکڑ لیں اس کو اللہ کی قدرت سے, قرآن کو پکڑ لیں, نماز کو پک�ڑ لیں, اور جس طرح پہلے شریک کے اندر آتے ہی ہم نے جو سب سے بڑا کام کیا تھا, کیا کیا تھا, کہ جو حلال کو حرام کر دیا تھا تو حرام حلال ہو جائے گا, مجھے پتہ ہے. جو حلال تھی اللہ نے اس کو حرام کر دیا اور ہم نے کیا, ایکسیپٹ کیا, ہم نے صدقہ سب نے مانا, کھا کے دیکھا نا مجھ کو بریڈ کا پیس ہے, حلال ہے حرام ہے, چوزہ حرام ہے حرام ہے, بیف کا گوشت حرام ہے حلال ہے, بیویاں حلال نہیں حرام ہے, اللہ نے کہا نہیں ہم حرام کر دیا نا حرام, تو اللہ نے پھر اتنی آسانی دے دی ہمیں کہ صرف اس چیز کو میں حرام کروں گا جس کو میں نے حرام کیا, باقی سب حلال ہے. اللہ اکبر, مقام دیکھو کتنا بن رہا ہے اور کیسی پریکٹس کرائے, کہ اتنا مشکل کام تم نے کر لیا بے وقوفو, اس وقت تم اتنے سپارٹ ہو گئے تھے, متقی بن کے نکلے نا 30 دن کے بعد, کہ نہ نگاہوں کو روکتے تھے یا کانوں کو روکتے تھے, زبان کو روکتے تھے, سنت میں چلنے کی کوشش کرتے تھے, چہروں کو صحیح کرتے تھے, عورتوں نے اپنے چہروں کو صحیح کیا, چھپایا, سب کچھ کیا, بھائی نہیں نہیں رمضان ہے, نہیں بھی رمضان ہے ہی کرتے تھے نا, اور مشکل کام کیا, حلال تو اس کو آرام کیا, گھنٹوں گھنٹوں نہیں کچھ کر سکتے تھے نہ کھا سکتے تھے. حالانکہ بچہ اب بتایا یہ تو تم کر سکتے ہو بندرو, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں منگی ہو یہ تو تم کر سکتے ہو, تو میں نے تمہیں بہت آسانی دی ہے پوری زندگی کے لیے, میں تو چند چیزیں حرام کی ہیں تمہارے لیے, جو گندی چیزیں ہیں جس کا تمہیں پتہ نہیں کہ کتنا بڑا زہر ہے ان چیزوں کا, ان کو تم حرام کر کے بیٹھ جاتے ہو, انہیں چیزوں کو استعمال کرتے ہو, وہی کام تم کرتے ہو, تو بہت آسان ہے, آسان ہے مشکل ہے؟ ذرا سوچیں آپ, بولو تو صحیح, یہ آسان ہے یا وہ آسان ہوگا؟ اب جو رگڑا نکل رہا ہے تو وہ تو بہت آسان ہے, تو بولو اسے ان شاء اللہ ہمارے پکا متقی بننا ہے, اب جو تھوڑی بہت حرام ہے اس کو ہم نے ہاتھ لگائیں گے. تو بتائیے چلا, پہلے اشرے میں پریکٹس کرائی گئی کہ دنیا کم, کم سے مراد کیا کہ ٹائم پہ اللہ کے احکامات کو بجا لاؤ, بے شک ملین کماؤ لیکن ٹائم پہ ہو, نماز کے ٹائم ہے لاک ہو جائے ہر چیز, نوکری پہ ہو کسی بھی نہیں جی صاف کہہ دو کہ یہ ٹائم نماز کے, حضرت ہم تو نوکری کرتے ہیں آپ کی, بے شک یہیں مسلح بچھانے کی اجازت دیں, ہم نے نماز پڑھنی ہے, ہم نے زندگی میں دیکھا ہے, ساری زندگی میں نے ایک دم نیت کی تو کسی جگہ بھی بڑے بڑے زندگی میں مقامات آیا, بڑی بڑی جگہیں آئیں, بڑی بڑے, لیکن نماز کو میں کبھی ترک نہیں کیا, وعدہ کر لیا اللہ سے کہتا ہوں, جہاں بھی وہیں مسلح بچھا دیا, پیچھے ٹھڈے پڑے ہیں, گالیاں دیں, جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا واقع ہوا, کوئی ہنس کے جا رہا ہے, کوئی مور مار رہا ہے, ایسی جگہ بھی جا کے کام کرنا پڑا, کہ اس قسم کے ذہن کے لوگ تھے کہ جو پسند نہیں کرتے تھے ہمیں, ہمیں کیا پڑھیں, وہ پسند نہ پسند, ہم تو چاہیے اللہ میں پسند کرے, تو ہم نے کہا اگر اس طرح ہم نماز پڑھیں گے تو اس میں زیادہ قبولیت ہوگی, ہمیں ان سے کیا ڈر, نہ ماریں ککیں ماریں گے نا, جانو نہیں یہ کیا کہے گا, یار ہم نے اگر یہ کر لیا, یار وہ ہم پہ ہنسے گا تو یہ کیا کر لیا, یہ تو آزمائش ہے انسان کی, اپس اینڈ ڈاؤن, ٹو رخس ہوتے ہیں انسان کے, کبھی آپ اس طرح رک سکتے ہیں ہاتھ سے کہ رات نہ آئے اور دن ہی رہے, روک کے دکھایا مجھے ہاتھ سے, کوئی نہیں رک سکتا, دن نے بھی آنا ہے اور رات نے بھی آنا ہے, اسی طرح برائی بھی موجود ہے بڑائی بھی موجود ہے, یہی امتحان ہے انسان کا, حکم اللہ کا دیکھنا ہے ہم, ایک ٹیکسی بیٹھ جاتے ہیں تو جناب جماعت چھوڑ دیتے,
एक किसी फैक्ट्री में काम हो जाता, नहीं ये कहीं वो फला ये कह गए, ये सब बकवास है, कोई किसी को कुछ नहीं कहता। थोड़े दिनों बाद वो आपकी रिस्पेक्ट करने लगते हैं, हम उनको बताते ही नहीं है, वो हमें ड्रामाबाज समझते हैं। वो कहते हैं कि करेक्ट तो है नहीं, बकवास करते हैं, अभी तो शराब से निकला जिसको हराम कहते हैं, अभी आगे ये इसलिए कर रहा है कि टाइम बचाना चाहता है अपनी नौकरी का। मैं आपको सही बता रहा हूँ कि बकवास कर रहा है, ये टाइम बचा रहा है। तो हम तो रिस्पेक्ट करते हैं मजहब की, दे डू, मैंने तो देखा है, अगर इनको बताओ तो ये रिस्पेक्ट करते हैं मजहब की। मैं जहाँ मैंने जॉब किए काम किए तो उनको बताया जाए, कहते हैं यस यू कैन डू दैट, नो प्रॉब्लम। लेकिन जब हम खुद आराम कर निकल लगे, जब हमारा करेक्टर ना हो, कहता अभी तो ये जो इनके मजहब ने कहा पूछते हैं कि क्या तुम्हारे मजहब में हराम है जो भी तू करके, नहीं तो कहते ये चीज़ तू अपने क्या करे, जरूरी है यकीन है तू नमाज पढ़ना नहीं चाहता, तू अपना पैसा ये टाइम बचा रहा है, मुस्लिम मानने वाला है, बैठ के काम कर, तब स्टॉप करते हैं। मैं नहीं मानता कि अल्लाह ने जो कानून दे दिया कि कोई भी किसी जगह भी किसी कौम में भी रुकावट बने, अल्लाह ताला उनके उनके दिलों को नरम कर देते हैं, इंसान खड़े होते हैं। इजाजत मांग के देखें आप नौकरी पे देंगे तो पक्का वादा। अब ये बाहर नहीं चलेगा, वो क्या कहेगा जी, वो टुडो मारेगा जी, फला करेगा, जो हमने किया इस वक्त जिस तरह इस वक्त बैठे हैं उसी तरह हमने करना है जिंदगी में अल्लाह के हुक्म के साथ करेंगे भाई। अब हम डर खौफ कुछ कुछ नहीं भाई, डर किस चीज़ का, वो भी इंसान है, हम भी इंसान, जो रोक रहे हैं वो बेचारे ना समझ है, उनको पता ही नहीं इन बातों का, उनको समझाओ, उनको बताओ कि हमारा मजहब है भाई, हमें तो करना है, ये तो बहुत मुश्किल काम है, छोड़ देंगे तो फिर हमारा रिज़्क़ हराम हराम हो जाएगा। उनको समझाएंगे दे एक्सेप्ट इट, एंड मुमकिन है तो वो इस्लाम ही एक्सेप्ट कर ले। कहते ये तो बड़ा अच्छा मजहब है भाई, इतना ऑनेस्ट आदमी है आप, तो अपने अल्लाह को छोड़ ही नहीं, हमने तो सब कुछ छोड़ा है, तो बड़े ऑनेस्ट आदमी या तो ना पेट का फिक्र ना चीज की जगह, इस वक्त में अल्लाह याद आ रहा है, तो ये कोई अच्छा मजहबी लगता है या इसके बारे में सोचे। और मैंने अपनी जिंदगी में देखा है लोगों ने हमसे कुरान मांगा है, जब इस तरह कुरान हमें नमाज पढ़ते देखा लोग मुतासर हुए और कह रहे हमें कुरान तो दो या हम भी देखते हैं क्या पढ़ के देखते हैं इसमें क्या, और असर किया उनके दिलों पर। मैं आपको किताबी मजहब नहीं देता, मैं जिंदगी में जो प्रैक्टिस हुई ना मेरी मजहब की, मैं वो बातें करता हूँ आपके साथ, किताबी प्रैक्टिस वाली बातें नहीं करता, सिर्फ कुरान हदीस की, बल्कि मैं वो बातें करता हूँ जो प्रैक्टिस मेरी जिंदगी में हुई है, मैंने देखा है, उस श्योरिटी के साथ और सर्टनिटी के साथ यकीन के साथ आपके सामने उन बातों को पेश करता हूँ, ताकि आप यकीन बुलंद हो कि कोई रुकावट नहीं अल्लाह के अहकाम को मानने के लिए। दोस्तों फलां क्या कहेगी, फलां ये होता है, हम तो यहाँ तो कहते हैं जी बीवी क्या कहेगी, हमने ये कर लिया दाढ़ी में हम थोड़ी बढ़ा ली, अंदाजा लगाओ, बाहर की बात तो छोड़ो अंदर की बात, इतने हम बुजदिल हो जाते हैं कि और कोई बहाना नहीं मिलता तो बीवी बच्चों का बहाना लेते हैं, औरतें खामदों का बहाना ले लेती, करना खुद नहीं चाहती, नहीं मैं तो ये करना चाहती हूँ शहरों को अपने फलों, ये मेरा ये फला, बिल्कुल बकवास है, मजहब का बिल्कुल बकवास है। जो करना चाहता है उसके दिल में अगर थोड़ा सा भी ये है ना बात, सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ, बिल्कुल अपने आप को धोखा दे रहा है। पुराने क्या है भाई, तुम अपने मुझ पर क्या कह रहे हो, तुम खुद अपने आप के साथ जुल्म कर रहे हो, ये जुल्म है, यानी दूसरों को तो गैरों की बातें छोड़े अपने घर, नहीं जी मेरी बीवी ये कहती है तो मैं नहीं कर सकता हूँ जी मेरी बच, मैं वो तो आकर जमात में जा रहे, नहीं जी मेरी बीवी जरा डरती है तो रात के वक्त जैसे ईशा का टाइम होता है, मैं तू तो वो तो डरती है, तू अल्लाह से भी नहीं डरता भाई, अल्लाह का तो डर पैदा कर, बहुत बड़ा आदमी, बहुत बड़ा आदमी, देखो शक्ल में तो लगे जैसे आसमान से फरिश्ता उतर आया। वो लोग जो आसमान से फिश्ते उतरते नजर आते हैं हमें, अल्लाह ही, मैं उनकी बातें कर रहा हूँ, फजर की नमाज भी देख लें, आज भी देख जो सब दिन फिरात पत्र बातें कर रहे होंगे, सब तकीले होंगे ना फजर की नमाज में, वही गायब होते हैं। बस जी जरा सुबह हमने तकी जो करनी है फला जगह पर, तो फिर जरा आराम लेना पड़ता है थोड़ा सा, तो इसलिए तो ये है नफ्स के धोखे जो अल्लाह ने इसमें ख़त्म कर दिए, यहाँ ख़त्म हो जाते हैं ना आदमी का वक्त है। अगर आपको बीवी होगी यार तो तलाबी भी ना छोड़ेंगे आप, भागेंगे ये नमाज पढ़ने से, फिर ही भागेंगे, यही जिंदगी गुजारनी है कि कोई हालात हमारे आ जाए, नौकरी से हमने छुट्टी ले ली। मैं नहीं समझता कि आप इस रमज़ान के अंदर जहाँ काम करते होंगे आपने उनसे कहा होगा जी हमारा रमज़ान आ रहा है हमें छुट्टी चाहिए ज़रूरी है, और अगर उनके इंपॉर्टेंट जॉब भी होंगे ना वो आप कहें अच्छा ठीक है आप ले लें हमको हम गुजारा कर लेंगे, हुआ ये नहीं हुआ सर जिन नौकरी वाले लोगों को, हुआ ही नहीं आप लोगों से दे दे छुट्टी, वो बेचारा अपनी तंगी बर्दाश्त कर लेते हैं ये लोग, यही कहते हैं ये मजहबी लोग हैं अच्छे लोग हैं इनका रमज़ान आ रहा है बड़ा बड़े ये नेक होने जा रहे हैं तो छुट्टी दे देते हैं। तो आज ये धोखेबाजी ख़त्म करें, ये फ्रॉडबाजी है कि लोगों के सहारे पे दीन को छोड़ना अहकाम को ना मानना, ऐसी बात है जब ऐसा मौका है समझाएं उनके जहन में डालें बातें हम चीज़ बोलें और अपना मुसल्ला बिछाते चले जाएं गंदी सी गंदी जगह पे
फैक्ट्रीज होती हैं, ये आम काम होते हैं, मैंने हर जगह पे अल्लाह के दीन को इस्तेमाल किया अल्लाह के फजल से, हर जगह पर। तो वहां भी आप सलाम सलाम, वहां क्या हुआ, ठुड्डे ही पड़ेंगे ना, हंसेंगे ना लोग, ओए व्हाट्स डूइंग दिस, यही होगा ना, लगे रहे काम, एक दिन आपको छोड़ के चले जाएंगे इंशाल्लाह। और मैं तो अपनी जिंदगी में देखा है कि वही लोग आपने ये हमारी भी दुआ कर पड़ी परेशानी में, वही जो हंसता गाली देता था, कहता यार अपने रब से हमारी दुआ करते, यार मेरे सब ये मुकदमा मेरा चल रहा है, इसमें फंसा गया हूँ, तो मैं ये गलत काम करता था, तो यार दुआ तो कर। तो यहाँ तक मैं बता जाती हूँ, प्रैक्टिस के लिए बता रहा हूँ। तो पहले काम हुआ भाई, पहला शेयर समझ आ गई बात, मुत्तकी बनेगी, सब कुछ नहीं किया हमने, तो अब वो तो बहुत आसान हो गया काम, वो हमने करना है। आगे चले दूसरे शेयर में, और वो क्या पैगाम दिए, मुत्तकी बनने के लिए दूसरा शरा गया, वो ही गुजारा है हम, लेकिन याद तो है ना, भूले तो नहीं ना अभी। उसमें हमें अल्लाह ने क्या काम लिया हमसे, कि पहले उसमें जब इंसान इस मुकाम पे पहुंच गया, हमारे साला की तरफ भागा, दुनिया से रुख मोड़ गया, तो एकदम उसके दिल में एक नूर पैदा हुआ, अल्लाह ये प्रैक्टिस करा रहा है हमें, बच्चा हुआ कुछ किधर गया, तो उस नूर के अंदर उसकी वजूद इतना हल्का हो गया कि उसका एहसास गुनाह पैदा होना शुरू हो गया, जिसको कहते थे गुनाह ही नहीं है जी, क्या फर्क पड़ता है जी, होता रहता है जी, बस कर लेंगे जी, वो जी नमाजी है ना जी, बड़े नमाजी देखे ना जी, बस हो जाएगा जी, दिमाग घर में भी हो जाती है ना, उसमें जो हराम काम करता था, गलत काम करता था, उसके अंदर एक एहसास पैदा होना शुरू हुआ, नदामत पैदा शुरू हुई, होता ही नहीं होता आदमी, तो फिर उसको क्या करता है, रजूल्लाह होता है, और उसको किधर जाता है, अच्छा आदमी मिल जाएगा बात बात करने वाला, उसमें कोई ऐसा माहौल भी मिल जाए अल्लाह के फजल से, तो पक्का पक्का होता है उसको, बिल्कुल उसको किधर भागता है अल्लाह की तरफ, यानी क्या करना चाहता है वो, अल्लाह तौबा दिलाओ यार मैं तौबा करूँ, इस वक्त एहसास से तौबा पैदा होता है, किस कौन से अशरे में, इसीलिए इस अशरे का नाम क्या रखा है, मग़फ़रत का अशरा। पहले का नाम क्या था, वो तो पहले तो रहमत ही रहमत थी, कि अल्लाह की रहमत से हम खिंचाए, वरना कौन आता था मस्जिदों के अंदर, मतलब समझ आया आपको जो बुजुर्गों ने बात कही नहीं। तो अब ये जो है मग़फ़रत का था, तो इसमें इंसान एकदम दूसरी तरफ जब चलता है, तो इस दूसरे शे में आके इंसान की तौबा की तरफ रुझान होना शुरू करता है, यार तौबा करनी चाहिए, या अस्तग़फ़िरुल्लाह या जी, और उसकी आंखों में आंसू भी आ जाते हैं, दिल भी पसीज जाता है, बुरी बातों को बुरा लगने लगता है, तीजा घिन सी आने लगती है, या उसको अच्छा नहीं लगने लगता कि यार बंद कर, मज़ा नहीं आ रहा यार, छोड़ दिल नहीं कर रहा, यहाँ तक आ जाता आदमी, और जो हमने अपनी गाड़ी में जो चीज़ें उल्टी सीधी रखी होती हैं, यार बंद कर इसको, यार कोई सीडी लगाना कुरान की, यार होता ही नहीं था, हैं यार वो मौलाना जरा यार हज़रत साहब की बातें सुन लेते हैं, या पहले किसी और की बातें सुनते थे, है ना, और आवाज़ें आती थी हमारी गाड़ियों से, बड़े बड़े स्पीकर से और आवाज़ें निकलती थी, अब देखते तो उसमें कुरान की तलावत निकलती, अब देख रहे रोडों पर चलते हैं ना लोग हमारे, आवाज़ आती कुरान की माशाल्लाह, कभी कोई स्वदेश की आवाज़ आ रही है, कभी श्रेम की आवाज़ आ रही है, कभी जैनी की आवाज़ आती है, नहीं आती, हर आती है, जेब में देखो तो कान में देखो तो कुरान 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 कुरान, ये दूसरे शरीर में आदमी पागल क्यों हो गए, अल्लाह ने कहा देखा असली तुम्हारी ये थी, बंदो तुम ये अय्यामी मादूदात अगले आने वाले हैं, तो तुम दूसरा काम ये करना कि जब तुमने हमारे साहब की तरफ तुम चले जाओगे, पहला काम मुत्तकी बनने का क्या है, दुनिया से रगबत कम हो जाएगी, हमारे सारे तरफ से आओगे, दूसरा काम मुत्तक बनी क्या है कि इंसान तौबा करता है, गुनाह को छोड़ता है, कि अल्लाह मेरी तौबा है, समझ आ गई बात। तीसरा शरा ये जो आ रहा है, कहता है जी अच्छा इंसान ने अमाल सहला भी कर लिए, इंटरेस्टिंग है ना बात कितनी, देखिए अमाल सहला भी कर लिए और जनाब अल्लाह तौबा भी कर ली, लेकिन काम नहीं बना, अल्लाह भी मुत्तकी नहीं बनाएगा, फर्ज कर दो शरे के बाद अल्लाह हमें निकाल देता है, अल्लाह लखन तत्कुन नहीं होता, कभी नहीं होगा, तो आदर रमजान है, कोई मुत्तकी बन नहीं सकता, असल काम जो है तीसरे शरे में शुरू होता है तकवे का, याद रखना असल काम जो होता है कब शुरू होता है, अब शुरू हो गए, असल काम अब आ रहा है, इसकी तरफ ध्यान देना जरूरत है, तीसरा शरे, इसको क्या कहते हैं दोजख से निजात का शरे, ये जो शरीर है इसमें क्या अल्लाह ताला क्या काम करा रहा है हमारे से, ये सोचने वाली बात है, इसमें अल्लाह ताला ने सब मुख्तलिफ कर दी चीज़ें, जो पहले में भी नहीं था, दूसरे में था, तीसरे में अजीब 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 बात हो गई है, तीसरे अल्लाह ताला के बात भाई ये है कि दुनिया का तुम छोड़ बैठे हो तो रगबत तुम्हारी रही नहीं, अमान तब भागना शुरू हो गए हो, मेरे फरिश्ते भी तंग आ गए लिख ली के तुमने जो शुरू में से है, इतनी नेकी कर लेंगे सारे बेचारे फरिश्ते कामों पे लगे हुए हैं, ओ जब ती आराम कर रहे थे आराम से टांग पे टांग रखी नेकी वाला फरिश्ता,
उसकी तो बेचारी पखी निकल गई ना, लिख लिख के इतनी नेकी, इतनी नेकी, हजार नेकी, करोड़ों नेकी, करोड़ अभी तो करोड़ों अरबों नेकी अभी कमा लेंगे आप। फरिश्तों में कह रहा मुझे रिटायरमेंट दें जी, अल्लाह ताला मैं तो तंग आ गया, रमजान के बाद में लंबी हॉलीडे पे जाऊंगा, आपका फरिश्ता हॉलीडे अप्लीकेशन दे चुके हैं, इतनी नेकी कमा ली है। अल्लाह ताला कहते हैं भाई ठीक है, ये तो अब तुमने देख लिया नेकी कमा कमा के थके सब कुछ चुके, लेकिन फरमाया नहीं अभी काम नहीं बना, असल में मिलता कहाँ हूँ। आह सुभान अल्लाह, ऐसे नहीं में मिलता, अल्लाह का रब कहता है ये तो मेरी इबादत है, तुम तैयार होते हो, असल मिलना ये है कि अब तुमने तो अभी जहन से नहीं, अब प्रैक्टिकली सब कुछ छोड़ दो, जिस्मानी तो अभी छोड़ दो, बिल्कुल जहन को खाली करके आ जाओ मेरी तरफ, इसको कहते हैं एतकाफ, बिल्कुल अलग कर दिया ना, कितना इनाम रखा अल्लाह पाक ने एतकाफ, कितना इनाम रखे। आप लोगों को चाहिए था कि आप एतकाफ पे बैठते, किसी आदमी की तो मजबूरी होती है, नहीं बैठ सकता, लेकिन अफसोस की बात है कि आप सब इतनी बड़ी अशरे से निकलने के लिए आपने इस अमल को नहीं लिया, फर्ज तो नहीं कि अल्लाह पाक ने, लेकिन प्रैक्टिस करा रहे, इसमें क्या मिलता है, इसमें क्या चीज़ अल्लाह ने याद कराई हमें, इसमें ये कराया अल्लाह ताला ने कि अल्लाह कि सब कुछ से फराकत कर देता अल्लाह ताला, सब कुछ अब तो आ जाए, अब तो खलबत हो गई, हर तमन्ना हर तमन्ना हर ख्वाहिश दिल से रुखसत हो गई, अब तो आ जाए, अब तो खलबत हो गई। खलबत कहते हैं तन्हाई को, कि कुछ भी नहीं रहा, अब तेरी चाहत ही चाहत है, अब तो आ जा अल्लाह ताला से कहते हैं इंसान, फिर महबूबियत का दर्जा मिलता है यहाँ पर इंसान को, अल्लाह ताला कहते हैं असल तकवा मिलता है कि जब क्या है कि इंसान तख्लिया अख्तियार करता है, ना सिर्फ वजूद से निकालता है दुनिया, अभी तक तो वजूद से निकाला था ना हमने, कि ना सिर्फ हमने जब दिल से निकलते हैं, यानी उस कोने में बैठ के जब इंसान कोने में बैठ जाता है, मौतिक फोक हो जाता है, तो वहाँ उसकी कुछ ख्वाहिश नहीं रहती, बिल्कुल इंसान ख़त्म होता है, हर चीज़ से फारिग होता है, ना वहाँ बीवी नज़र आ रही है, ना बच्चे नज़र आ रहे हैं, ना दुकान नज़र आ रही है, ना कारोबार, सारे विजन्स ख़त्म हो जाते हैं, फिर आवाज़ निकलती है दिल से, अब तो आ जाए, अब तो खलबत होगी, मेरे रब अब तो मैंने सब कुछ छोड़ा है, नमाज सहरा भी अदा कर ली है, मैंने तौबा भी कर ली है, अब मैं एक तन्हाई है, तन्हाई में बैठा तुझे याद कर रहा हूँ, तो इसमें इशारा मिलता है बड़ी चीज़ का, कि तुम्हें अगली ज़िंदगी में करना है ना, तो वहाँ तो एतकाफ में नहीं गुजर सकते सारी ज़िंदगी, लेकिन यहाँ से पिक करना है हमने पॉइंट, अल्लाह क्या पॉइंट दे रहा है, पिक पॉइंट्स करने हैं ना हमने इसमें से, जैसे पहले में से किए दूसरे में से, इसमें पिक करें पॉइंट इस इबादत के अंदर से, क्या निकल रहा है, वो क्या चीज़ है, कि सबसे बड़ी चीज़ यहाँ सबक दी जा रहा है, दो चीज़ों की सबक दी है, जिक्र अल्लाह और मुराकबा, ये आखिरी इश्क में यही काम चलता है, वहाँ तलावत कुरान ये वो सब रह जाती है, वहाँ क्या होना चाहिए, सबसे बड़ा बुजुर्ग सुना है कोई फतवा नहीं दे रहा कि ओ ये कुरान से बंद कर रहा है, ये देखो सभी कर रहा है, मारो इसको, ये बिद्दत ये काफिर आ गया, मेरे पीछे डंडे लेके पीछे हो जाए, मैं ये बुजुर्ग सुनी बात है, यहाँ सबसे बेहतरीन काम वही है कि नबी पाक ने सबसे पहले काम शुरू किया था खालिस सौर के अंदर मुराकबा, आप क्या करते थे, क्योंकि किसका इंतज़ार था, सिर्फ ऐलान का इंतज़ार था तो सब कुछ पहले भी, अल्लाह अकबर, नबी तो थे ही नबी, कुरान तो मौजूद था ऊपर, क्या था, सिर्फ इंतज़ार ऐलान था, उस ऐलान को हासिल करने के लिए कौन सी इबादत अख्तियार की, सामने खाना वो जगह मुंतखब की कि सामने खाना काबा था सुभान अल्लाह, और दिल में रब्बे काबा था, काबा का रब था, मराकबा यही था, ये नहीं भाई उलमा करम बताएं, यही था, ही था इबादत, नबी पाक की इबादत थी, तो वही तख्लीकी इबादत गारे सोर बना दो उस जगह को, अल्लाह ताला कहता है कि जैसे तुम्हारे नबी ने शुरू किया मुझे पाने के लिए, मुझे पाने के लिए अल्लाह ताला को ऐलान आने वाले थे, नबी पाक जबीर आने वाले थे, तो उसकी तैयारी यही की थी ना, तो फरमाया अब तुम मुत्तकी बनने के लिए आखिरी स्टेज यहाँ से ऐलान होगा तुम्हारे तकवे का, जब तुम डूब जाओगे मेरे अंदर, किस चीज़ के साथ, मराकबे, मराकबे हम क्या कहते हैं, आ जा अल्लाह आ जा, यही तो कहते हैं आँख बंद करके, आजा मैं सब कुछ खोल लिए अपना, सब तमन्ना दिल से रुखसत हो गई, अब तो आजा, अब तो खलबत हो गई, सारी तमन्नाएं निकल गई, इसमें बैठा हूँ कौन, बीवी निकल गई, बच्चे भी निकल गए, सब मैंने मौला खाली खुली हो गए बैठ गया हूँ, सब कुछ तूने ले लिया मुझसे, और अब तो आजा, अब तो खलबत हो गई। तो तीसरी चीज़ है तपुतकी बनने के लिए हमें क्या चाहिए, कि दिल के अंदर से वजूद से अल्लाह कम अज़ कम अगर इसकी प्रैक्टिस हम जारी रखें सारी ज़िंदगी, सुबह शाम बैठ के अल्लाह का जिक्र मुराकबा करें, तो इंशाअल्लाह तीन अमल हैं हमारे साथ मुत्तकी बनने के लिए, अय्यामी मौदूदात
कौन सी यम आदत? जिंदगी के यम आदत की, ये भी ज्यादा नहीं है। अगर इसमें हमने सुस्ती की तो जैसे एक रमजान का एक पहला रमजान गया तो हमारा रमजान जाया हो जाता है। तो इसमें सुस्ती नहीं करनी, कोई दिन हमारा इन तीन चीजों से खाली ना जाए। नंबर एक, हमारे सहारा हो, वक्त पर दिए जाए, हराम से बचा जाए, ठीक है ना। नंबर दो क्या बताया था? तो वक्त फख्त रुझान रहे अपने अल्लाह के साथ, रजू रहे, तोबा करते रहे अपने गुनाहों से। और नंबर तीन, जिक्र और मराकबे को सुबह शाम करता रहे। जिसने तीन प्रैक्टिसें जारी रखी इंशाल्लाह, तो ऐलान किस वक्त होगा? तकवे का, रमजान के बाद नहीं, बल्कि इसका ऐलान जो होगा वो जिंदगी के बाद होगा। जिंदगी के बाद कुरान ऐलान कर रहा होगा, जा रहे हैं या अयुत नफ्स मुतमिन अजील रब्बी की इरादत मर्दिया, ए मुत्तकियो, ए अल्लाह के बंदो, तुमने अपनी जिंदगी को इस तकवे पे गुजार दिया, जैसे कि तुमने रमजान गुजारा था उस तरह ही तुमने अपनी जिंदगी को पूरा गुजार दिया। तुम्हारा रब ऐलान करते हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ मेरी तरफ, आ जाओ आ जाओ मेरी तरफ, फिर जी रब्बी का इरादा तुम, तुम्हारा रब राजी हो चुका है। कैसी बात है दोस्तों, समझ आया रमजान? हाँ, तो ये रमजान 30 दिन का रमजान नहीं है, ये तो प्रैक्टिस है। असल में तो पूरी जिंदगी हमें प्रैक्टिस करनी है, बहुत, ये तो बहुत मेहनत की चीज हमने की है, ये तो बहुत आसान चीज है। इसमें तो अहतकाम में बैठे हैं, उसमें से मुराकबा करना है सुबह शाम, क्या करेंगे जिक्र में नहीं, उसमें से मुराकबा करना है सुबह शाम को, जिक्र करना है। इसमें तो सब कुछ हालात छोड़ दिया था हमने, उसमें तो सिर्फ वही चीज़ छोड़नी है, अल्लाह ने हराम की है, ये काम नहीं करो, ये काम नहीं करो, ये ना काम करो, जिनकी जरूरत भी नहीं है उस काम के, जो कहते जो हम नफ्स कहते ये करो, उसके जगह हमको नात लगा दें, उसके जगह हम कुरान लगा दें, आदत पड़ जाएगी। नफ्स कहते नहीं ये लगाओ ये लगाओ, इसमें मजा आ रहा है, इसमें चलता है यार, बड़ा लुत्फ आ रहा है, हा हा हा। अल्लाह कहते इसकी जगह नफ्स कह रहा है मैं तुम रमजान में तुम्हें गुजारा था, कुरान लगा दूँ जैसे सुनते थे पहले, किसी की तकी लगा लो उसकी तो यूज़ हो जाओ। मतलब ये बहुत आसान है, अगला जो हमारे जो मुजाहिद है वो तो बहुत आसान है जिंदगी का, है या नहीं है? बहुत आसान है। ये तो नहीं ना बीवी को छोड़ेंगे, ना बच्चों को छोड़ेंगे, ना पेट में खाना छोड़ेंगे, ना कुछ ऐसी, सब खाएं पियेंगे, लेकिन नियमतें आ रही होंगे अल्हम्दुलिल्लाह, जो खाओ मिठाई शिठाई हलवे शले चलेंगे, बीवी चलेगी, बस वो नहीं जाए उसका, ये अलग है मुझे पसंद नहीं, नहीं हम नहीं खाते, नहीं खाते, बस बस इसी पर अड़े हैं कि हम ये तो हो नहीं रही, दाढ़ी हमारी यहाँ से यहाँ नहीं आ जाए, इस पर रमजान ज़ाया कर दिया लोगों ने। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कितना सस्ता सौदा करते हैं हम इतनी इतनी खूबसूरत जिंदगी का। तश्तरो, क्या सौदा है, क्या खरीद फरोख्त है हमारी, हम दुनिया को लेके अपनी ख्वाहिशात को लेके इतनी बड़ी जन्नतों को छोड़ रहे हैं और कुर्बान कर रहे हैं, अंदाजा लगाओ कितनी बड़ी नेमतों को जो दायमी है उसको हम ठुकरा रहे हैं, जो ऑन फुट है हमारे। अल्लाह से दुआ करें लापा कि रमजान हमारा बेहतर रमजान बना दे, अल्लाह ताला हमें सही मुत्तकी इस रमजान से बनाकर गुजारे और फिर दुनिया से भी मुत्तकी के साथ। الحمد لله رب العالمين.